हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम लोग जा रहे हैं एक नया आइटम को अनबॉक्स करने के लिए, जो है सीहॉक 4। आज इसका टेस्टिंग करते हैं और इसका देखते हैं कि कितना पावरफुल है और कितना आदमी का लोड दे सकता है, लोड ले सकता है। लेकिन अभी आदमी तो ज़्यादा है नहीं, बस 2 ही जन है। फिलहाल देखते हैं इसका क्या कैपेसिटी है। चलिए करते हैं अनबॉक्सिंग। सीहॉक 4 निकलना होगा भाई। चलो ये कुछ सही है क्या? चलो कोई दिक्कत नहीं। तो ये हमारा निकल गया बोट। देखा जाए, इसमें आ गया बोट, ये हो गया पंप। तो ये क्या है? सीट है। अच्छा बाद में देखते हैं। और ये हो गया चप्पू। पहले इसका एयर फिल करते हैं, उसके बाद आगे का काम। चल भाई। लग तो रहा है। ले भाई तुम कर। नाउ इट्स योर टर्न। एक्सरसाइज हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, क्वालिटी तो एक नंबर है इसका। जैसे इसका मटेरियल जो है उसके लिए तो 10 आउट ऑफ 10 देंगे। अब देखते हैं इसका क्या पानी के ऊपर में क्या इसका परफॉर्मेंस है करके। फिलहाल एक्सरसाइज करने की जरूरत है। चल भाई चल। सही है, क्वालिटी अच्छा है। ऐसा लग रहा है स्कूबा डाइविंग करने जा रहे हैं। क्या लगता है मेरा पार्टनर? एक्सरसाइज की जरूरत है। तो ये बन गया हम लोग का रेडीमेड चप्पू। सही है। तो ये हो गया हम लोग का आउटर पार्ट। अब इसका इनर पार्ट को हम लोग को फिल करना है। पहले अंदर का फुलाना था क्या? गलत फुला दिए। फ्रेंड्स, हम लोग के साथ एक गड़बड़ हो गया। पहले भरना था अंदर का, लेकिन हम लोग भर दिए पहले आउटर का। फिर
फिर लास्ट ये वाला। तो कभी भी भरिएगा हमारे से गलती मत करिएगा, क्योंकि फर्स्ट एक्सपीरियंस है, भरने में भी थोड़ा प्रॉब्लम है। तो सबसे पहले अंदर, फिर इनर पार्ट, फिर आउटर पार्ट। क्या हो गया, पैक करो। तो फ्रेंड्स, ये हो गया हम लोग का सीट। अब इसको भी फिल कर देते हैं। चल, नॉब लगाना होगा। तो ये हो गया हम लोग का सामने का सीट। सही है। अब दूसरा को भी फिल कर दिया जाए। तो साइड में छोटा छोटा दिया हुआ है छेद, इस साइड में होगा छोटा लोग छेद। ये है राफ्ट पकड़ने के लिए, कहीं छोड़। तो फ्रेंड्स, इसमें है सारा वार्निंग जो आपको देखना है क्या वार्निंग है। और इसमें दिया हुआ है आपका 4 पर्सन 300 kg सामान के साथ। आप इसमें एक्स्ट्रा पर्सन जा सकते हैं 480 kg विथ लगेज। सही है। अगर लगेज नहीं है तो 4 पर्सन आराम से बैठ सकता है और एक छोटा बच्चा भी बैठ सकता है मेरे ख्याल से। बट देखते हैं इसको ट्राई करके। तो फ्रेंड्स, लाइफ जैकेट पहनना ज़रूरी है, सेफ्टी फर्स्ट। मुझसे ज़्यादा अच्छा तैराक अमित भाई है अकेले के लिए, और इसको हम लोग लेके जाएंगे सेफ्टी के लिए। बाई चांस एयर ख़त्म हो गया तो रिस्क नहीं लेना है। तो चलिए अमित भाई, इसे करते हैं पानी के अंदर। 1 मिनट, चलो। वजन तो नहीं है ज़्यादा। हाँ आ जाओ आ जाओ, सही है, 1 नंबर। आ जाओ, बैठ जाओ। तो मजा ले रहे हो अमित भाई। हमारे कैप्टन है अमित भाई। कम ऑन कैप्टन, शो अस द वे नाउ। कम ऑन कम ऑन। गजब, अरे वाह। भाई चप्पू यहाँ पर रख दिए है,
तो फ्रेंड अमित, क्या देना चाहते हो, कितना रेटिंग देना चाहते हो इस प्रोडक्ट को, 10 है कि नहीं? और इधर हवा हम थोड़ा कम करें और भरना अभी, और 4-5 लोग आएगा थोड़ा सा हाँ ये हो जाएगा। भाई, आराम लग रहा है कि नहीं? तो फ्रेंड्स रिलैक्स कर रहे हैं हम लोग बीच में, और गजब का वेदर भी है, वेदर भी एक नंबर है। तो कैसा लगा आपको ये हमारा वीडियो देख के, और इस प्रोडक्ट के बारे में कुछ जानना होगा आपको तो ज़रूर कमेंट करें, आपको इस प्रोडक्ट के बारे में जरूर डिटेल्स देंगे। फिलहाल ये प्रोडक्ट अमेज़ोन में आउट ऑफ स्टॉक हो चुका है करंटली, और कहाँ से बाय करना है लिंक आप हमारा अमित भाई ज़्यादा रिलैक्स है, बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा रिलैक्स है। ज़िंदगी में क्या चल रहा है, सब कुछ सही चल रहा है और हम भी इधर रिलैक्स है। फिलहाल हम लोग का बोट घूम जा रहा है। अकेले चप्पू आने से घूम जाता है। हाँ, आते हैं अब इस प्रोडक्ट के ऊपर में। प्रोडक्ट काफ़ी अच्छा है, पीवीसी मटेरियल है। इस प्रोडक्ट को मैं 10 आउट ऑफ 7 दूंगा, बिकॉज़ इसका जो पीवीसी मटेरियल है ठीक है, बट पॉइंटेड चीज़ से ये मतलब पंचर हो सकता है, लेकिन जगह से आप अगर बच के चलाएं तो काफ़ी बेटर है। और ठीक है, आप इसे कैंपिंग फिशिंग के लिए भी लेके जा सकते हैं, और फैमिली के साथ एंजॉय भी कर सकते हैं, बोट राइडिंग कुछ भी। ठीक है ओवरऑल। चलिए फिर मिलते हैं आप लोग से नेक्स्ट वीडियो में। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करिए, और हम लोग चलते हैं मस्ती करने में। यहाँ का लुत्फ़ उठाते हैं, नज़ारे का काफ़ी अच्छा है, मज़ा भी आ रहा है और इन्जॉय भी कर रहे हैं। चलिए मिलते हैं, बाय।